कैसे हो? ठीक ठाक हो भाई? बिल्कुल सही आपने सुना। ये फ्रिज से एसी बनाई गई है जो कि मैंने खुद तैयार की है। फ्रिज से एसी के आपके पूरे कमरे को कूल करेगी माशाल्लाह, बेहतरीन। और देखो पूरा बर्फ़ से, कंडेंसर का पूरा बर्फ़ से जमा हुआ है माशाल्लाह। और कहते हैं कि फ्रिज से ऐसी नहीं बन सकती, झूठ बोलते हैं। फ्रिज से ऐसी बिल्कुल बन सकती है। ये मैंने बना ली है। तो ये एसी का शेप आया है, देखो ये और आपको यकीन नहीं आ रहा तो मैं आपको दिखा देता हूँ इसके पीछे शेप कौन सी है। ये देखिए जी, ये फ्रिज वाला कंप्रेसर लगा हुआ है और ये यहाँ से पानी इसके आता है। और ये एयर कूलर की फीचर ऐसा एयर कूलर का है। देखो अभी एसी पूरी तैयार नहीं हुई, अधूरी तैयार हुई है, लेकिन ये चलने में बहुत बेस्ट है, बहुत बेहतरीन चीज़ है। और इसका इतना ज़्यादा ख़र्चा नहीं है, 10 से 12 हज़ार रुपये का ख़र्चा है। और मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इसके फ़ैन लगे हुए हैं और ये फ़ैन चल गए। नज़र आ रहा होगा आपको, बहुत तेज़ हवा है और बहुत ज़बरदस्त ठंडी हवा। यानी कि कमरे के अंदर लगा दो इसको तो कमरे में तो ऐसा वीआईपी माहौल हो जाएगा माशाल्लाह। और ये पीछे से गर्म हवा भी इतनी नहीं फेंकती, बहुत बेहतरीन है। और इसको तैयार कैसे किया है तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। बिल्कुल पानी पानी, बिल्कुल पानी पानी होगा। और ये पंखों का शोर आ रहा होगा, उसके शोर का इंशाल्लाह कोई सिस्टम निकालेंगे जिसका शोर कम हो जाए। ये मैंने डीसी वाले पंखे लगाए हैं इसमें, तो माशाल्लाह बहुत हवा इसकी बेहतरीन आती है। देखिए यहाँ पर 12 मिनट पे लगाए हैं। और इसका महीने का ख़र्चा कितना आएगा? मुश्किल से मुश्किल इसको आप 24 घंटे भी चलाओ तो 24 घंटे में आपका बिल आएगा 15 से 2000 मुश्किल से। और बहुत बेहतरीन चीज़ है। डीसी इन्वर्टर भी अगर ख़रीदते हो तो डीसी इन्वर्टर का भी बिल आ जाएगा तकरीबन 8 से 10,000 रुपये सुकून से आ जाएगा अगर आप 24 घंटे चलाते हो। तो वो भी 1 टन का एसी हो, अगर 1.5 टन का एसी खरीदे तो उसको बहुत ज़्यादा ही खर्चा है। थैंक यू।